जय माता दी। आन्या ब्लॉग 27 में आप लोगों का स्वागत है। तो हम आप लोगों के लिए खांसी के बहुत ही बेहतरीन 2 उपचार लेके आए हैं, जिन्हें कि हम आपको बताना स्टार्ट करते हैं। मैंने ये खाली एक बर्तन लिया है और ये छोटा सा अदरक का टुकड़ा मैं कद्दूकस करके करूँगी। आप लोग चाहें तो खलबट्टे में भी कूट सकते हैं, इसे सिलबट्टे में भी पीस सकते हैं, जैसे आप लोगों के पास व्यवस्था हो आप लोग वैसे करिए। हमें तो जो सही लगा हमने वही किया। हम तो अक्सर यही कद्दूकस से सारे ये करते हैं, तो मैंने इसी से किया। अब मैं इसको साफ़ करूँगी। साफ़ करके जितना भी निकला है कसने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए इतना निकला है कटोरे में कद्दूकस करने के बाद, पास से ला के दिखा रहे हैं। अब मैं इसको एक छन्नी की सहायता से छानूंगी। छन्नी में सब डाल लेंगे पहले इसको हम, फिर उसके बाद हम आप लोगों को, आपके पास सूती कपड़ा हो और भी कुछ जैसी भी व्यवस्था हो उससे आप लोग छान के इसका रस निकालना है बस। ये देखिए रस को छान छान के निकालते हुए दबा दबा के मैं इसको निकालूंगी, जो भी रस निकलेगा, और फिर मैं उसके बाद आप लोगों को दिखाऊंगी। बहुत ही अच्छी खांसी की दवा है। आप लोग एक बार इस्तेमाल करके इसको देखिए, फिर इसका रिजल्ट आप लोगों को खुद ही पता चल जाएगा। बहुत ही बेहतरीन है बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, बड़ों के लिए। और छानने के बाद जो भी निकला है ये देखिए, चम्मच से नाप के मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कितना है, क्योंकि जितना ही ये अदरक का रस रहेगा उतना ही इसमें शहद भी मिलाया जाएगा। वीडियो में बने रहिए, जो भी मैंने जैसे किया है वैसे ही आप लोगों को करना है। ये देखिए मैंने इंडक्शन पे इसको बॉयल होने के लिए रख दिया। बस एक उबाल आनी है, इसको इतना गर्म करना है कि हमको रखना है। आप गैस पे रख रहे हैं तो भी इसको सिर्फ बॉयल आने तक इसको बॉयल आ देना है। जैसे इसमें बॉयल आ जाती है फिर उसके बाद हम इंडक्शन को बंद कर देंगे। हमने थोड़ा सा इसको बॉयल कर लिया अच्छी तरह से। ये देखिए इसके छींटे भी आप लोगों को दिख रहे होंगे। अब मैं इसमें 2 चम्मच शहद ऐड करूँगी। ये देखिए मैंने 2 चम्मच शहद इसमें डाल दिया है। हमने शहद डाला है और शहद डालने के बाद मैं इसको मिला दूँगी। 2 चम्मच अदरक तो 2 चम्मच शहद भी पड़ेगा इसमें। 3 चम्मच अदरक है का रस है तो 3 चम्मच शहद पड़ेगा। जितनी इसकी मात्रा अदरक की जूस की होगी उतनी ही शहद की होगी। तो मैं अच्छे से इसको मिला लूँगी। देखिए मैं इसको अच्छे से मिला रही हूँ। मिलने के बाद देखिए कुछ इस तरह का कलर इसका आएगा। मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है और चम्मच की सहायता से अब देखिए इस तरह का ये घोल बन के तैयार हुआ है। इस तरह का कुछ आपको देखने में। दूसरा उपचार ये हम आपको लौंग का लेके आए हैं। लौंग आपको 7 लेनी है, फिर इस गरम बर्तन में डाल के अच्छी तरह से भूनना है। हमारे पास खाली बर्तन में ये कढ़ाई रखी हुई थी तो मैंने सोचा इसी में भून के आप लोगों को दिखा देती हूँ। उलटते पलटते अच्छी तरह से इनको पकाना है, ताकि एक ही तरफ अगर डाल के छोड़ देंगे तो जल जाएंगी ये। इसीलिए इनको छोड़ना नहीं है, अच्छे से उलट पलट के इनको एक तरह से चलाते रहना है। इसीलिए देखिए हम चम्मच की सहायता से आप लोगों को चलाकर दिखा भी रहे हैं। थोड़ा सा चम्मच में ऑयल लगा हुआ था, वही थोड़ा सा लौंग में लग गया है। तो वीडियो में जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। और ये देखिए भूनने के बाद इस तरह से तैयार होंगी। अलग ही थोड़ा सा लगेंगे, आप छू के देख लेना, तोड़ ओड़ के देख लेना। जब ये भून जाएंगी तो खुद ही पता चल जाता है कि ये भून चुकी हैं। कलर भी हल्का फुल्का चेंज हो जाता है। अब इसको हम
बर्तन में इस पलट लेंगे। अब किसी खलबट्टे में या किसी भी उसमें पलट इसको हम पीस के आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखिए हमने पीस लिया है। इस तरह का पीसने के बाद इस तरह का ये आया है। हमने सिलबट्टे में पीसा, आपके पास जो भी व्यवस्था उसमें पीस लीजिए। इतनी कम थी इसलिए मिक्सी में नहीं पीस पाती। 1 चम्मच शहद डाल के हम इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे चम्मच की सहायता से। आप बड़े बच्चों को, बूढ़ों को, किसी को भी ये चटा सकते। थोड़ा थोड़ा चटाइए, बहुत आराम मिलने वाला है। ये दोनों हमने जो वीडियो में आपको दिखाई हैं दवाइयाँ, आप बच्चे, बूढ़े, बड़ों को जिसको भी देना चाहते हैं आप दे दीजिए आराम से। कोई दिक्कत नहीं है कि कोई दवा है, घर की चीज़ें हैं। आप लोग मसाले में भी यूज़ करते हैं शहद, तो ऐसे भी लोग चाटते रहते हैं। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि कोई दिक्कत परेशानी आने वाली है, कुछ भी नहीं होगा, सब बढ़िया रहेगा। और अवनी के भी जुखाम है तो अवनी भी थोड़ा सा चाटेगी इसको। कह रही मम्मी हमको भी दे देना, वहाँ से आवाज़ दे रही है, तो उसको भी हम देंगे। इस तरह से हमने तैयार कर लिए हैं। आप दोनों ये जो औषधि हैं घर की सामान से ही तैयार होने, घर की सामान से इसको तैयार कर लीजिए और फिर करके देखिए। जैसा भी लगता है आप कमेंट करके बताइए। तब तक के लिए हम अपनी वीडियो को विराम देते हैं। जय माता दी, धन्यवाद।